नमस्कार, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज का विषय बहुत रोचक है। क्या आपके कान से आवाज़ आती है? क्या आपके कानों में हमेशा एक भौंरे जैसी आवाज़ें आती रहती हैं? क्या आपको कानों में पानी जैसा तरल पदार्थ, गंदा तरल पदार्थ बहता रहता है? क्या आपके कानों में से कम सुनाई देता है? क्या आपके कानों की अब सुनने की क्षमता कम हो गई है? अगर इस समस्या से आप जूझ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए। आगे बढ़ने से पहले कृपया लाल बटन को सब्सक्राइब कर दें, दबा दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और ये किन किन कारणों से होता है, पहले इनके बिंदुओं पे हम ध्यान देंगे। पहला, अगर व्यक्ति ज़्यादातर पानी के संपर्क में रहता है तो उसे ये समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। पानी से संपर्क रहने से मतलब अगर वो ज़्यादातर नदी, तालाब या फोर्स वाले पानी मोटर से नहाता है तो पानी की कुछ बूंदें उसके कान के अंदर चली जाती हैं, जिससे उसके कान में पस बनना चालू हो जाता है और उसे कान की समस्याओं से जूझना पड़ता है। दूसरा कारण, किसी न किसी कारण पर आपके कान पे इन्फेक्शन हो जाना, जिसके कारण से आपके कानों को अजीब तरह से दर्द या झिंझिनाहट या कई तरह के इन्फेक्शनों का सामना करना पड़ सकता है। तीसरा, कानों को हमेशा ईयर ड्रम या लकड़ी या माचिस की तिल्ली से हमेशा खोदते रहना, जिसकी वजह से कान के पर्दों पे उसकी चोट पहुंच जाती है और आपके कानों में लगातार पस बनता रहता है। चौथा कारण, हेडफोन का यूज करना। आज की भाग दौड़ भरी जिंदगी में हम ज़्यादातर हेडफोन का ही यूज करते हैं, जिसकी वजह से हमें कानों में ऑक्सीजन भी नहीं पहुंच पाता। ऐसी हेडफोनें बनाई गई हैं, इसकी वजह से वहाँ की सेल बढ़ती चली जाती हैं और हम हेडफोन 10 मिनट या 20 मिनट के लिए नहीं यूज करते बल्कि घंटों यूज करते हैं। इसकी वजह से हमें कानों की ये समस्याओं से जूझना पड़ सकता है। पांचवा कारण और सबसे बड़ा कारण, अगर आप तेज आवाज़ और तेज म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं और अपने कानों के पास बहुत रखते हैं तो ये आदत आपकी बहुत जल्दी आपके कान की सुनने की क्षमता को कम कर सकता है और आप ये किसी भी आवाज़ को सुनने के लिए आपको लाउडली सुनना पसंद पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले इन कारणों को आप कान की जो प्रॉब्लम खड़ा कर सकती हैं, इन समस्याओं से दूर रहें। अब चलते हैं इनकी समस्याओं की तरफ। सबसे पहला समस्या, छोटे बच्चे जो 0 से 6 वर्ष के हैं, जो अभी अभी जन्म लिए हैं, उनमें क्या गलतियां करती हैं माँ, उसकी पहले सावधानियां देखेंगे। सबसे पहले माँ को बैठ के कभी भी दूध बैठ के पिलाना है, ना कि लेट के। अगर आप माँ लेट के पिलाती है तो दूध का कुछ हिस्सा कानों तक पहुंच जाता है और जिसकी वजह से उसको पस बनना चालू हो जाता है और इस पस को दूर करने के लिए माँ को काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है और बेटे को काफ़ी तकलीफ सहनी पड़ती है। और इस कान को दूर करने के लिए आपको कितनी दवाइयों को खाना पड़ेगा और कितने पैसे भी आपके लॉस चले जाएंगे। तो माँ को पहली आदत इसमें सुधार करनी है कि बच्चे को कभी भी बैठ के दूध पिलाना पड़ेगा, ना कि लेट कर। दूसरा, हम आपको बताते हैं कि कान में झिंझिनाहट या इन सब कारणों को बताएं, उनको दूर करना होगा। और तीसरा, कान को सफाई करने के लिए हमें लकड़ी या ईयरबड का यूज नहीं करना। अगर आप ईयरबड या लकड़ी या माचिस की तिल्ली या कागजों का यूज करते हैं तो आपके कान के पर्दे को नुकसान पहुंच जाएगा और आपको दिक्कत होगी और कम सुनाई देगा। इसको साफ करने के लिए हम आपको गिने चुने ऑप्शन बताते हैं। 5 तरह के आपको सबसे बढ़िया उपाय हम आपको सामने पेश करते हैं। पहला उपाय, ग्लिसरीन। ग्लिसरीन का यूज करने से मैल एकदम मुलायम हो जाते हैं और वो आसानी से बाहर निकल सकते हैं। ग्लिसरीन को ड्रॉप में भर लेना है और ग्लिसरीन की 2-4 बूंदें कान के अंदर डाल करके कुछ देर रोक के रखना है और उसके बाद गिरा देना है और साफ रुई से उसको पोंछ लेना है। दूसरा कारण, नमक का पानी। नमक और पानी, आधा चम्मच नमक और 1 कप पानी लेकर के उसे घोल लें और थोड़ा गर्म करके उसे ठंडा होने पे उसकी 2 बूंद कान में डाल लें। सावधानी, इसे बाहर न गिरने दें और उसी में डाले रहने दें और रुई से उसको बाद में उसे रुई से साफ कर लें। इससे भी आपकी कान की मैल साफ हो सकती है। तीसरा, गर्म पानी। गर्म पानी को पहले खूब उबालें और उसके उबल जाने के बाद उसको ठंडा हो जाने दें और उसकी कुछ बूंदें कान में
ईयर कान में ड्रॉप के माध्यम से आप डाल सकते हैं और उसे साफ कर लें रुई के माध्यम से। चौथा, जैतून का तेल। जैतून का तेल भी आप ग्लिसरीन के माध्यम भी यूज कर सकते हैं। उसे ड्रॉप के माध्यम से डाल दें और उसे कुछ देर रहने के बाद उसे निकाल दें और रुई के माध्यम से साफ कर दें। पांचवा कारण और सबसे बेस्ट उपाय, इससे आपके सुनने की काम की क्षमता को भी ठीक कर सकता है। आपके कान में फोड़े बन रहे हैं उनको भी ये दूर कर सकता है। आपके कान में पस बन रहे हैं उनको भी दूर कर सकता है। कान से कम अजीब अजीब तरह की आवाज़ें आ रही हैं उनको भी बंद कर सकता है। कानों में भौरे की आवाज़ आ रही है, झुंझुनाहट हो रही है, गुनगुन जैसी आवाज़ें आ रही हैं, इन सब के लिए एक रामबाण इलाज गौमूत्र, वही जो देसी गाय का गौमूत्र हो उसे लेना है। सुबह के ब्रह्म मुहूर्त में जो गाय चरने जाती हैं उनको लेने के बाद उसे गिलास में रख लें। उसे पहले एक परत में छानें, फिर उसको 8 परत में करके उसे छान लें और उसको अपने कान के अंदर 2 से 3 बूंद डाल दें। कुछ देर रखने के बाद उसे फिर से जैसे ऐसे डाल लेना है 2 से 3 बूंद और कुछ देर रखने के बाद 2 मिनट रखने के बाद फिर से गिरा के रुई से साफ कर देंगे। ये विधि अगर आप 10 से 15 दिन करते हैं तो आप कान की समस्या से निजात पा सकते हैं। तो कैसी लगी ये वीडियो अपने दोस्तों यारों तक साझा कीजिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ती है। तो आप भी ज्ञान को बांटिए, आप इसको दोस्त यार और रिश्तेदारों तक शेयर कीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट करना ना भूलें हो। अगर आपने अभी तक वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया वीडियो को सब्सक्राइब कर दें। नमस्कार, जय हिंद।